आज हमारे पास में ये लोकल आया हुआ है, ब्लूटूथ है। उसका जो है सॉकेट ख़राब हो चुका है। यह इसका बैक साइड है, आप देख सकते हैं। इसमें सॉकेट टूट चुका है। स्क्रू हमने निकाल दिया। सॉकेट पूरा आप देख सकते हैं क्या हालत करके रखा है इन लोगों ने। 2 स्क्रू लगे हुए हैं, एक ये और एक ये। सॉकेट अभी आधा ऑलरेडी निकल चुका है। इसमें जो है यहाँ पे सपोर्ट है और यहाँ पे सपोर्ट नहीं है, तो नया सॉकेट डालेंगे वो भी निकल ही जाएगा। इस सॉकेट की जगह पे हम ये वाला डालेंगे, मोल्डिंग किया हुआ, ताकि ये टूटे ना, दूसरी बार वापस रिपीट ना आए। अब देखते हैं चार्ज करके। अंदर लाल रोशनी चल गई, हो रहा है। अभी देखते हैं चेक करके। आज की रात उसे आने तो दे, दिल बेकरार, फिर कर लेना जी भर के प्यार। Thanks for watching.